الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة فالضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين دنیا میں جتنی بھی مخلوقات ہیں سب کی سب اللہ کی محتاج ہیں انسان کو دیکھو پیدائش میں بھی وہ دوسروں کا محتاج ہے مر جاتا ہے تب بھی دوسروں کا محتاج ہے کفن دینا پڑتا ہے نہلانا پڑتا ہے قبر میں دفن کرنا پڑتا ہے خود ہی تو نہا نہیں لیتا خود ہی تو کپڑے نہیں پہن لیتا خود ہی تو قبر میں نہیں چلا جاتا تو پیدائش میں بھی وہ محتاج ہے موت میں بھی وہ محتاج ہے اور پیدائش اور موت کے درمیان یہ جو وقفہ ہے جو دورانیہ ہے اس میں بھی وہ کسی نہ کسی کا محتاج رہتا ہی کیا ایسا نہیں ہے آدمی دکان کھول کر کے بیٹھا ہو گراہک کا محتاج ہے کوئی ایسا انسان نہیں ہے یا کوئی بھی مخلوق ایسی نہیں ہے جو محتاج نہ ہو عام انسان تو عام انسان اولیاء اور انبیاء بھی اللہ کے محتاج ہیں اللہ نے فرمایا یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید اے دنیا کے تمام انسانوں تم سب محتاج ہو اللہ کے اور غنی تو اللہ ہی ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سارے انسان اگر محتاج ہیں تو پھر ایک انسان مانگے تو کس سے مانگے سارے انسان محتاج ہیں تو ایک انسان دوسرے انسان سے کیا مانگے گا ایک تہی دست تو کیا دیتا ہے ایک آدمی کا ہاتھ خالی ہو تو وہ دوسرے کو کیا دے سکتا ہے ارے وہ دے وہی سکتا ہے جس کے ہاتھ میں کچھ ہو جب یہ کہہ دیا گیا کہ سارے کے سارے انسان محتاج ہیں تو ایک انسان دوسرے انسان سے کیسے مانگ سکتا ہے مانگے اس سے جو محتاج نہ ہو جو غنی ہو تو غنی کون بتا دیا گیا یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ تم سب کے سب محتاج ہو اللہ کے اور اللہ واللہ هو الغنی الحمید اللہ ہی غنی ہے اور قابل تعریف ہے جب سارے انسان محتاج تو ایک انسان دوسرے انسان سے کیا مانگ سکتا ہے لہذا منطقی نتیجہ یہ ہے کہ مانگے انسان تو غنی سے مانگے اور غنی اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں
अल्लाह ने फरमा दिया, बल्कि ये कहा कि तुम्हारे रब ने ये कह दिया है, वकाला रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम, तुम लोग मुझसे दुआ करो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। और इन्नल्लज़ीन यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलूना जहन्नम दाखिरीन, जो लोग मेरी इबादत से नाक भौं चढ़ाते हैं वो अन करीब जहन्नम में जलील होकर दाखिल होंगे। यहाँ देखो दुआ को इबादत कहा गया है। देखो वकाला रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम, तुम लोग मुझसे दुआ करो मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करता हूँ। इन्नल्लज़ीन यस्तकबिरूना अन इबादती, जो लोग मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं। देखो दुआ को इबादत कहा गया है, इसका मतलब जब दुआ इबादत है तो अल्लाह के अलावा किसी की इबादत जब जायज़ नहीं, तो दुआ जब इबादत है तो अल्लाह के अलावा आदमी किसी से दुआ भी नहीं कर सकता। दुआ करेगा तो सिर्फ अल्लाह तबारक तआला से करेगा। इस आयत करीमा की तफसीर में मुफस्सिर ने लिखा है, अलबिदायतु मिनका व इंदल्लाहि इतमामुहा, तुम दुआ मांगो, शुरुआत करो, अल्लाह उसको पूरा करेगा। यानी शुरुआत तुम्हारी तरफ से होनी चाहिए, तकमील अल्लाह की तरफ से। अलबिदायतु मिनका व इंदल्लाहि इतमामुहा, तुम मांग करके तो देखो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी दुआ को कभी रद्द नहीं करेगा, कबूल ज़रूर करेगा। तुम मांगो मैं कबूल करूँगा, यह अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। इसी वजह से तमाम अंबिया किराम को आप देखिए, जो उम्मत का खुलासा होते हैं, जो उम्मत के सबसे बेहतरीन इंसान होते हैं, जो अल्लाह के सबसे मुकर्रब होते हैं, अल्लाह के बड़े करीबी होते हैं, उनको भी आप देखिए पूरे कुरान हकीम में उन्होंने मांगा तो सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला से मांगा। आप देखिए मूसा अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में आपको मालूम होना चाहिए, पूरा कुरान आप पढ़ जाइए, सबसे ज़्यादा तज़किरा और सबसे ज़्यादा जिक्र बनी इसराइल का है और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का है। क्यों? इसलिए कि बनी इसराइल को फजीलत के स्टेज से उतार करके उम्मत मुहम्मदिया को उस स्टेज पर लाया गया। जब वो इस लायक नहीं रहे तब उनको फजीलत के और अजमत के उस स्टेज से उतार दिया गया और उम्मत मुहम्मदिया को ला करके उस स्टेज पर खड़ा कर दिया गया। और बनी इसराइल के ऊपर जो कुछ आ चुका है वो उम्मत मुहम्मदिया के ऊपर आने ही वाला है। जितनी भी मुसीबतों में, जितनी भी नेमतों में वो रहे, वो सारी नेमतें तुम्हारे ऊपर आने वाली हैं, और सारी मुसीबतें जो उनके ऊपर आईं वो सारी मुसीबतें तुम्हारे ऊपर आने वाली हैं। इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान हकीम में सबसे ज़्यादा किया है। और आप उनकी ज़िंदगी उठा करके देखिए, पूरे कुरान हकीम का मुताला कीजिए, तो आपको नज़र आएगा कि काना मूसा दाइमद दुआए। मूसा अलैहिस्सलाम को देखो, हमेशा वो अल्लाह से दुआ ही करते रहते थे। जब भी देखो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ ही कर रहे हैं। कहीं भी मूसा अलैहिस्सलाम का तस्करा हो आप बता दीजिए कि वहाँ मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ नहीं की। मिस्र से भाग जाते हैं, भागते हैं वहाँ से, इसलिए कि मिस्र के लोग उनके कत्ल का प्रोग्राम बना लेते हैं। वहाँ के जो बड़े लोग होते हैं, आयान सल्तनत होते हैं, एक आदमी आकर के बताता है कि कौम के बड़े लोग तुम्हारे कत्ल का फैसला कर चुके हैं, मशवरा कर रहे हैं, तुम भाग जाओ यहाँ से। फखरुज, अब वो निकल गए। बदन पर सिर्फ एक जोड़ा कपड़ा है और निकल भागे। जा करके मदियन पहुँचते हैं। गांव के बाहर एक दरख्त था, उस दरख्त के नीचे बैठ गए। थके हारे हैं, भूखे हैं, प्यासे हैं। देखो अल्लाह का बहुत बड़ा नबी है, मालूम है आपको, अंबिया बनी इसराइल का सबसे मुअज्ज़ज़ नबी है। इतना बड़ा आलिम अंबिया बनी इसराइल में कोई नहीं आया, और न इतना मुअज्ज़ज़ नबी कोई आया। अरे जो मलकुल मौत को थप्पड़ मार सकता है, उसकी अजमत का अंदाज़ा आप लगाइए कि कितना बड़ा नबी होगा। बहुत जलाली नबी है और बहुत बड़ा आलिम है। अंबिया बनी इसराइल का सबसे जलाली नबी और अंबिया बनी इसराइल का सबसे ज़ी इल्म नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। तभी तो नबी ने फरमाया, अगर आज मूसा जिंदा होते, ये नहीं कहा ईसा जिंदा होते, ये नहीं कहा कि दाऊद जिंदा होते, ये नहीं कहा कि सुलेमान जिंदा होते, ये कहा कि आज मूसा जिंदा होते और वो मेरी हयात पा लेते तो उनको भी मेरी इत्तबा करनी पड़ती।
तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अंबिया बनी इसराइल के सबसे मुअज़्ज़ज़ नबी हैं और सबसे बड़े नबी हैं। देखिए, एक दरख्त के नीचे बेबस बेयार और मददगार, कोई आगे नहीं कोई पीछे नहीं, भूखे हैं प्यासे हैं, कई दिनों के सफ़र से यहाँ पहुँचे हैं, दरख्त के नीचे बैठे हुए, देखते हैं कि वो चरवाहे आ रहे हैं और एक कुआं है उससे पानी निकाल निकाल करके अपनी बकरियों को पिला करके चले जाते हैं। दो लड़कियाँ एक तरफ खड़ी हुई हैं, उनकी बकरियों को कोई पानी पिलाने वाला नहीं, इसलिए कि वो कुएं का जो ढक्कन उठाने के लिए काफ़ी ताकत की ज़रूरत पड़ती थी, जिसमें कई चरवाहे अपनी ताकत लगाते थे तो वो ढक्कन खुलता था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जो ताकत दे रखी थी, उन्होंने अकेले उस ढक्कन को उठाया और लड़कियों की बकरियों को पानी पिलाया और वापस उस दरख्त के नीचे आ गए। अल्लाह ने फरमाया, फसका लहुमा ثم تولى الى الظل فقال رب اني لما انزلت الي من خير فقير। अल्लाह दिल तड़प उठता इस दुआ को सुन। कहते हैं कि उन दोनों लड़कियों की बकरियों को पानी पिलाया उन्होंने, تولى الى الظل, और फिर वो दरख्त के साए के नीचे आकर बैठ गए, दुआ कर रहे हैं, कोई आगे नहीं है कोई पीछे नहीं है, भूखे हैं प्यासे हैं। قال رب اني لما انزلت الي من خير فقير। ऐ अल्लाह, जो तूने खैर नाजिल फरमाया है मैं उसका मोहताज हूँ, मैं फ़कीर हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, ऐ मेरे रब, मैं तेरे खैर का, तेरी नेमतों का, तेरे फजल का मैं फ़कीर हूँ, मैं मोहताज हूँ। रब इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। लिमा अनज़लता इलैया, जो तूने मेरे ऊपर नाजिल किया। एक मुफस्सिल लिखता है कि अल खैरा तो कुल्लुहा तंज़िलु मिनस्समा, जितनी भी भलाइयाँ हैं, जितनी भी खैरात हैं, जितने भी खैर हैं, वो सब आसमान से उतरते हैं। लिहाजा जब सारी की सारी खैरात, सारी की सारी भलाइयाँ, सारी की सारी नेमतें जब आसमान से उतरती हैं, तो ये भलाइयाँ मांगना किससे, ये नेमतें मांगना किससे, ऊपर वाले से ना। इसी वजह से आदमी के हाथ जब आसमान की तरफ उठते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उन हाथों को खाली वापस नहीं लौटाता। तमाम की तमाम खैरात और तमाम की तमाम भलाइयाँ, तमाम की तमाम नेमतें आसमान से उठाती हैं। तभी तो मूसा ने कहा, रब्बी इन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैर, ऐ अल्लाह जो तूने खैर मेरी तरफ नाजिल किया है मैं उसका मोहताज हूँ। दुआ कबूल हो गई, दुआ कबूल हो गई। वो लड़की आई और कहा कि चलिए अब्बा आपको बुला रहे हैं। वहाँ पहुँचे तो नौकरी भी मिल गई और शुएब जो थे, हज़रत शुएब, उनकी बेटियों में से एक बेटी की शादी भी इनसे हो गई। अब देखिए, दुआ की बरकत ये है कि एक बेयारो मददगार को नौकरी भी मिल गई है, जीने का सहारा भी मिल गया है और बीवी भी मिल गई। रब्बिन्नी लिमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। तो आदमी अगर अल्लाह तबारक व तआला का मोहताज हो और उसके सामने अपना दस्त सवाल दराज कर दे तो अल्लाह तबारक व तआला उसके हाथ को कभी खाली वापस नहीं लौटाता। एक मुफस्सिर ने लिखा है कि इसमें दुआ का एक तरीका बताया गया है कि अगर आपको अपनी दुआ अल्लाह से कबूल करवानी है तो एक काम कीजिए, इजहारुल इफ्तिकार इलल्लाह, अल्लाह के सामने आप बिल्कुल फ़कीर बन जाइए, अल्लाह के सामने आप बिल्कुल मोहताज बन जाइए और अपनी मोहताजी का इजहार कीजिए। मेरे रब मैं मोहताज हूँ, मेरे रब मैं तेरा फ़कीर हूँ। और अल्लाह के सामने जो जितना मोहताज बनता है, जो जितना बड़ा फ़कीर बनता है अल्लाह के सामने, अल्लाह तबारक व तआला उसके ऊपर उतना ही करम फरमाता है, उतना ही उसे अपनी फजल से नवाजता है। तो मूसा अलैहिस्सलाम सबसे ज़्यादा दुआ करने वाले, और कुरान हकीम में सबसे ज़्यादा दुआएं उन्हीं की हैं और सबसे ज़्यादा जिक्र उन्हीं है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में आप देखिए, वो बस्ती छोड़कर निकल भागे, और ये कायदा है कि जब तक अल्लाह इजाज़त ना दे तो जिस बस्ती में नबी भेजा जाता है वहाँ से उसे निकलने की इजाज़त नहीं होती। ये गुस्से में निकल भागे। अल्लाह ने फरमाया, وَظَنُّونِ إِذْ ذَابَ مُغَازِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ।
ये मछली वाला वह जन्नून इज़हब मुग़ाज़िबन, जब खफा होकर के भाग निकले, निकल भागे बस्ती से, और उन्होंने ये गुमान कर लिया था कि हम उन पर तंगी नहीं करेंगे, अल्लाह नक दे रहा है, तो हमने उनको मछली के पेट में भेज दिया। देखो कितनी बड़ी मुसीबत में गिरफ्तार हो गए हैं। आज आदमी को कोई तकलीफ होती है तो कोई आस्था नहीं छोड़ता। एक साहब ने बताया कि मैं पैदल अजमेर गया था, पैदल पैदल चले गए, एक महीने में पहुंचे, एक महीने में वापस हुए। तो एक आदमी अपनी हाजत लेकर के किन किन आस्थानों के ऊपर जाता है, हाँ जाने की क्या जरूरत है? रब ने तो फरमा दिया मैं करीब हूं, तो दूर जाने की क्या जरूरत है? वही दा साल का इबादी अन्नी फैनी करीब, ऐ मेरे हबीब अगर मेरे बंदे तुझसे मेरे बारे में पूछें तो बता दे इन्नी करीब, मैं बहुत करीब हूं। तो जब करीब है शहर से भी ज्यादा करीब, तो फिर करीब को छोड़ करके बहीद के आस्थानों पर जाने की क्या जरूरत है? वही साल का इबादी अन्नी फैनी करीब। तो अब ये भागे और अल्लाह तबारक ताला ने उनको एक बहुत बड़ी मुसीबत में मुबतला कर दिया, मछली के पेट में पहुंच गए। एक मुफस्सिल लिखता है कि तीन तीन तारीकियां हैं, एक तो जुल्मतुल हूत मछली के पेट की तारीकी। बिल्कुल किसी ने सवाल किया था कि उस आदमी का नाम बताइए जिसकी कब्र लेकर उसे दौड़ी थी, कब्र लेकर दौड़ रही थी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, इसलिए कि मछली के पेट में पहुंच गए तो मछली उनके लिए कब्र बन गई, तो ये कब्र में पहुंच गए मछली के पेट में, तो मछली के पेट की तारीकी। और दूसरे जुल्मतुल बहर दरिया की तारीकी, तो पानी के अंदर है ना वो, तो एक तो मछली के पेट की तारीकी उसका अंधेरा, और एक पानी का अंधेरा, और तीसरे जुल्मतुल लैल रात का अंधेरा। तीन तीन तारीकियों में है, तीन तीन तारीकियों में, तीन तीन अंधेरों में है। और अल्लाह तबारक ताला ये फरमाता है कि ये तीन तीन तारीकियों के अंदर है, और मैं तो पैदा भी तुमको तीन तारीकियों के अंदर करता हूँ, तीन अंधेरों में। यखलुकुकुम फी बुतूनि उम्महातिकुम खल्कन मिन बादि खल्किन फी ज़ुलुमातिन सलास, मैं तुमको तुम्हारी माओं के पेटों में एक बनावट के बाद एक बनावट में मुंतकिल करता हूँ, मैं तुम्हारी तख्लीक करता हूँ तीन तीन तारीकियों के अंदर, फी ज़ुलुमातिन सलास। एक तो रहम की तारीकी, जो बच्चेदानी होती है जिसके अंदर बच्चा लिपटा हुआ होता है, एक तारीकी तो वो होती है, और दूसरे वो खेड़ी जिसको बोलते हैं, जिसको अरबी में मशीमा बोलते हैं और इंग्लिश में प्लेसेंटा बोलते हैं। तो एक तो वो जुल्मतुर रहीम यानी डार्कनेस ऑफ यूट्रस यानी रहम की जो तारीकी है वो, और दूसरे जुल्मतुल मशीमा यानी डार्कनेस ऑफ प्लेसेंटा यानी खेड़ी जो होती है उसकी तारीकी, और तीसरे डार्कनेस ऑफ स्टमक यानी पेट की तारीकी। तो तीन तीन तारीकियों के अंदर में तुम्हारी तकलीफ करता हूं। जरा ये बताओ कि तुम कोई चीज बनाते हो तो अंधेरे में बनाते हो? अरे बनाने के लिए वो चीज दिखनी चाहिए, दिखाई देनी चाहिए। तुम तारीकी के अंदर कोई चीज नहीं बना सकते, तुम रोशनी के मोहताज हो। तुम्हें कोई छोटी सी भी चीज बनानी हो तो तुम्हें रोशनी चाहिए, तुम मोहताज हो रोशनी के। लेकिन मैं रोशनी का भी मोहताज नहीं, मैं तुम जैसी चीज बनाता हूं। अल्लाह, बहता हुआ पानी है उसके ऊपर मैं पेंटिंग करता हूं, बहते हुए पानी के ऊपर कोई दुनिया का पेंटर पेंटिंग करके बताए? अल्लाह फरमाता है मैं उस बहते हुए पानी के ऊपर पेंटिंग करता हूं। और फतबारक अल्लाह वहसनुल खालिकीन, अल्लाह तबारक व ताला कितना बाबरकत है जो सबसे बेहतरीन खालिक है, शानदार खालिक है वो। देहद नुतफरा सूरत चुपर, नुतफा को परी जैसी सूरत दे देता है, ऐसी तखलीक करता है वो, और वो तखलीक करता है तो रोशनी का मोहताज नहीं होता। तीन एक तारीकी के अंदर आदमी कोई चीज नहीं बना सकता, तीन तीन अंधेरों के अंदर वो इंसान जैसी तखलीक करता है। अल्लाह, यखलुकुकुम फी बुतूनि उम्महातिकुम खल्कन मिन बादि खल्किन फी ज़ुलुमातिन सलास। तो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम तीन तीन अंधेरों में पहुंच गए, और अल्लाह तबारक व ताला तीन तीन अंधेरों के अंदर तुमको बनाता है, और तीन चीजों के जरिए उन्होंने दुआ की। क्या? वज़न्नूनी ज़हब मुग़ाज़िबन फ़ज़न्ना लन नक़दिर अलैही फ़नादा फ़ी ज़ुलुमाति अल्ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। इन तारीकियों में तीन चीजों का हवाला दे रहे हैं, एक तो तौहीद ला इलाहा इल्ला अंता, पहली चीज सुभानक तस्बीह, और तीसरे एतराफ बिज़म गुनाह का एतराफ, मेरे रब मुझसे गलती हो गई है। गोया आदमी जब दुआ करे तो तौहीद को पहले लाए,
फिर अल्लाह की तस्बीह हो, फिर उसके बाद ये कहे कि अल्लाह मुझसे गलती हो गई है, मेरे रब मैं गुनहगार हूँ, मुझसे ये गुनाह हो गया है, मैं अपने गुनाह का एतराफ करता हूँ। तो तीन तीन तारीकियों में हैं और अल्लाह तीन तीन तारीकियों के अंदर इंसान की तख्लीक करता है। और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को उस मुसीबत से निकलना है, उन तीन तीन तारीकियों से निकलना है, तो तीन तीन चीज़ों का एतराफ़ किया उन्होंने, ला इलाहा इल्ला अंता, तौहीद का एतराफ़, सुबहानक तस्बीह का एतराफ़, और इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, अपने गुनाह का एतराफ़। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा फस्तजबना लहु, हमने उनकी दुआ को कबूल किया और उनको गम से निजात दे दिया, माने जयाहु मिनल गम, हमने उनको गम से निजात दे दिया। लिहाजा अगर किसी आदमी को कोई गम लाहिक हो जाए तो उसे चाहिए कि वो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ को अपने सामने रखे, ला इलाहा इल्ला अंता। हम लोग दुआएं करते हैं लेकिन समझते नहीं हम दुआ क्या कर रहे हैं। अरे किसी से कोई आदमी मांगता है तो समझना चाहिए ना कि मैं मांग क्या रहा हूँ, हमको तो मांगना ही नहीं आता है, बस कुछ दुआएं हैं वो पढ़ते रहते, एक रूटीन है। अरे समझो कि मांगने वाले को खुद पता नहीं मैं क्या मांग रहा हूं, तो कम से कम जो चीज आप मांग रहे हैं उसको तो समझना चाहिए ना कि हम मांग क्या रहे हैं। तो मांगने का सलीका है नहीं, कहते दुआ कबूल नहीं हो रही, तो दुआ कबूल क्यों नहीं हो रही है भाई? दुआ के आदाब को आपने मलहूज नहीं रखा है। देखो यहां दुआ के आदाब को मलहूज रखा गया, तौहीद तस्बीह इकरार बिज़म, दुआ कबूल हो गई। और अल्लाह तबारक व तआला ने मछली को हुक्म दिया कि इनको साहिल के ऊपर उगल दे, जाकर के मछली ने उगल दी। ये हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम है। आदमी बूढ़ा हो जाए, औरत बूढ़ी हो जाए, और बूढ़ी होने के बाद बाज भी हो, औरत बाज भी हो और बूढ़ी भी हो गई हो, और जवानी का मौसम गुजर चुका हो, बच्चा पैदा होने का सवाल ही पैदा नहीं होता, लेकिन हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम का एक वाकया देखा कि उस वक्त अतराफ में उस तरीके की कोई फल मौजूद नहीं हो, मौसम ही उस फल का नहीं, लेकिन देखा कि मरियम के कमरे में बगैर मौसम के फल रखे हुए हैं। पूछा भी उन्होंने, बेटी ये फल कहाँ से आए? इसमें मुफस्सरीन ने नुक्ता बयान किया है कि बेटी के हाथ में अगर आप मोबाइल देखें, बेटी के हाथ में ऐसी कोई चीज़ देखें जिसे आपने नहीं दिया है, तो आपको पूछना चाहिए कि बेटी तेरे हाथ में ये चीज़ कहाँ से आई। जी हज़रत ज़करिया ने देखा कि बग़ैर मौसम के फल उनके कमरे में, लड़की कहीं जाती नहीं, ये फल आए कहाँ से? तो हज़रत ज़करिया ने पूछा, लिहाजा गार्जियंस को चाहिए कि वो जब बेटी के पास कोई ऐसी चीज़ देखें जिस चीज़ को उन्होंने नहीं दिया हुआ, तो वो पूछें कहाँ से आए। उन्होंने बताया ये अल्लाह की तरफ से। कहते हुनालिकदा ज़करिया रब्बा, उसी जगह पे हजरत ज़करिया ने दुआ की, क्या रब्बे हबली मिल्लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबतन इन्नका समीउद दुआ, मेरे रब मुझे बच्चा चाहिए, वो भी नेक बच्चा चाहिए, नेक औलाद चाहिए। दुआ कबूल हो गई। देखे औरत बांझ है, खुद बूढ़े हैं, औरत भी बूढ़ी हो चुकी है, जवानी का मौसम गुजर चुका है, बच्चा पैदा होने का सवाल ही पैदा नहीं होता, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने उनकी दुआ को कबूल फरमाया। और अल्लाह ने फरमाया कि दुआ इनकी क्या है, वज़करिया इज़ना दा रब्बहु रब्बि ला तज़रनी फ़र्दं वा अंता खैरुल वारिसीन फ़स्तजबना लहु व वहबना लहु यहया अल्लाहु अकबर व अस्लहना लहु ज़ौजा, कि उन्होंने दुआ की कि ऐ मेरे रब मुझे तन्हा मत छोड़ना, बेहतरीन वारिस चाहिए मुझे। बुढ़ापे के आलम में भी अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें यहिया जैसी औलाद अता फरमाई, वह वहब न लहु यहिया। दुआ जो है ये बहुत अहम चीज़ है, बहुत यह तकदीर को टाल देती है। कोई चीज़ फैसला कर ले अल्लाह तबारक व तआला किसी चीज़ का, वो फैसला भी टल जाता है अगर आदमी दुआ करे तो। दलील देखें, दलील हदीस وعن سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرد القضاء الا الدعاء ولا يزيد في العمر الا البر رواه الترمذي في كتاب القدر حضرت امام ترمذی حدیث کو کتاب التقدیر کے اندر لائے ہیں حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ کے فیصلے کو تقدیر کو کوئی چیز نہیں بدل سکتی سوائے دعا کے یعنی دعا تقدیر بدل دیتی ہے ولا يزيد في العمر الا البر اور عمر میں اگر اضافہ کر سکتی ہے کوئی چیز تو نیکی ہے लिहाजा अगर आदमी को चाहिए कि वो अल्लाह के फैसले को बदलवा दे तो उसे चाहिए कि दुआ को लाजिम पकड़े, और अगर उम्र में बरकत चाहिए, उम्र के अंदर इजाफा चाहिए, तो उसे हर कदम पर
नेकी करते रहना चाहिए, हर कदम पर उसे नेकी करना चाहिए, इसलिए कि नेकी करने से उम्र भी इजाफा होता है। अजीब बात है कि मखलूक से मांगो तो मखलूक गुस्से में आ जाती है और रब से ना मांगो तो रब गुस्से में आ जाते हैं। लाओ मखलूक से अगर मांगो तो कुछ पैसे हमको चाहिए तो पहले नाक भौं चढ़ाए जाओ, गुस्से में आ जाता, एक दो दफ़ा तीन दफ़ा मांगे ना तो गुस्से में आ जाए, पहली दफ़ा दे देगा, दूसरी मरतबा नाक भौं चढ़ाएगा, पीठ फेर लेगा, और तीसरी चौथी मरतबा तो आपको मारने के ऊपर आ जाएगा, गालियां देने पर आ जाएगा, बार बार चले जाते हो, बार बार चले जाते। तो मखलूक से मांगो तो मखलूक गुस्से में आ जाती है, लेकिन खालिक से अगर ना मांगो तो खालिक गुस्से में आ जाता। दलील दलील यह हदीस पाक, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मशहूर हदीस है, नबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने कहा, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انه من لم يسأل الله يغضب عليه, رواه الترمذي في ابواب الدعوات, حضرت امام ترمذی اس کو ابواب الدعوات کے اندر لائے کہ جو اللہ سے سوال نہیں کرتا, اللہ سے مانگتا نہیں, اللہ اس کے اوپر غصہ ہو جاتا ہے۔ مخلوق سے مانگو تو مخلوق غصے میں آ جاتی ہے, رب سے نہ مانگو تو رب غصے میں آ جاتا ہے, یا مانگنے سے غصے میں آ جاتا ہے یا نہ مانگنے سے غصے میں آ جاتا ہے, یہ خالق اور مخلوق کے درمیان فرق ہے۔ لہذا برابر اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتے رہو۔ نیک آدمی تو نیک آدمی, اس کی دعا تو اللہ قبول کرتا ہی ہے۔ اگر کوئی کافر بھی, فاجر بھی, گنہگار بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ مسند ابو داؤد 43 کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کی دعا کو قبول کرتا ہے, وَإِن كَانَ فَاجِرًا, اگر جو فاسق فاجر تو رہو, فَفُجُورُ عَلَى نَفْسِهِ, اس کا فجور اس کے اوپر ہے, لیکن اگر فاجر بھی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ نیک آدمی تو دعا کو تو قبول کرتا ہی ہے, اگر کوئی فاسق اور فاجر اور گنہگار بھی ہو, گناہوں میں ڈوبا ہوا ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی بھی دعا کو سنتا ہے۔ اور فاسق اور فاجر مسلمان تو چھوڑو, کوئی کافر بھی دعا کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کافر کی بھی دعا کو قبول کرتا ہے اگر اس کے اندر اخلاص ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کافر کی دعا کو بھی نہیں ڈالتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے, آپ پڑھتے رہتے ہو قرآن حکیم کو, یہ دریا میں کشتی چل رہی ہے اور اچانک طوفان آ جاتا ہے, کشتی ڈاماڈول ہونے لگتی ہے, آپ ڈوبی بھی تک ڈوبی, تو دعو اللہ مخلصین لہ الدین, یہ کشتی پر جتنے بیٹھے ہوئے لوگ ہیں سب کے سب کافر ہیں, یہ سب دعا کرتے ہیں خالص اللہ سے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس طوفان سے نجات دے دیتا ہے۔ تو کافر کی دعا بھی اگر اخلاص کے ساتھ ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے۔ تو حضرت زکریا کی دعا کو آپ نے دیکھا۔ اور ایک عجیب بات, حضرت نوح علیہ السلام 950 برس تک وہ دعوت دیتے رہے, لوگوں کو اللہ کی توحید کی طرف بلاتے رہے, لیکن بس چند لوگ 950 سال میں, آج 18 پیڑھیاں گزر جائیں اور چند آدمی ایمان لائے, فما آمن معہ الا قلیل, تھوڑے سے لوگ ان کے اوپر ایمان لائے, تنگ آ گئے, انہوں نے دعا کی, دعا دیکھو کتنی مختصر ہے, فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر, دعا کتنی مختصر ہے, میرا خیال ہے کہ دو لفظ ہیں, انی مغلوب, میں بے بس ہوں میرے رب, میں بے بس ہو گیا, فانتصر, میری مدد فرما, دعا کتنی مختصر ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ لمبی چوڑی دعا میں نہیں مانگنی چاہیے, بلکہ دعا مختصر ہو, جامع ہو۔ دیکھیں کتنی چھوٹی سی دعا ہے, 950 سال کے بعد ان کو کتنی لمبی دعا کرنی چاہیے, بھائی 950 سال تک قوم نہیں مانی, ان کو کتنی لمبی دعا کرنی چاہیے, بہت لمبی چوڑی دعا کرنی چاہیے, نہیں بڑی مختصر, دو لفظ ہیں, مغلوب فانتصر, میرے رب میں بے بس ہو گیا, مغلوب اس بے بس, ڈیفیٹڈ, میں بے بس ہو گیا ہوں, فانتصر, تو میری مدد فرما۔ ایک مفسر لکھتا ہے کہ دعا اتنی مختصر تھی, دو لفظوں کی دعا تھی, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دعا کی وجہ سے کائنات کا نظام بدل دیا, غیر معالم الکون, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کائنات کی نشانیاں بدل دی۔ کیسے؟ آسمان سے بارش, بتایا گیا کہ ہم نے آسمان سے بارش برسائی, بما منہمر, تو اوپر سے تو بارش آئی, وہ فجرنا الارض عیونا, اور زمین سے چشمے ابل پڑے۔ دیکھو چشموں سے فائدہ پہنچتا ہے, آسمان سے بارش ہوتی تو فائدہ پہنچتا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دو فائدہ پہنچانے والی چیز, چشمے فائدہ دیتے ہیں, آسمان سے آنے والی بارش فائدہ پہنچاتی ہے, لیکن ان دو چیزوں کو جو سخت, جو زبردست فائدہ مند ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں چیزوں کو ان کے لیے مصیبت بنا دیا, بلکہ ان کے لیے عذاب بنا دیا۔ یہ پانی
बढ़ता गया बढ़ता गया और पूरी कौम अज़ाब की लपेट में आ गए, सारे डूब कर मर गए, सारे के सारे डूब कर मर गए। दुआ कितनी मुख्तसर है लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कायनात के मालिक कायनात की निशानियाँ बदल दी, ज़मीन से चश्मे उबले, आसमान से बारिश बरसी, उस पूरी की पूरी कौम तबाह कर दी। इससे एक बात और भी मालूम हुई कि इंसान अगर शरारत करता है तो जो सबसे ज़्यादा अहम चीज़ उसके लिए होती है अल्लाह तबारक व ताला उसी को अहम चीज़ को उसके लिए ज़हमत बना देता है। पानी इंसान के लिए कितना अहम है, अगर ना मिले कुछ देर तक तो आदमी मर जाएगा, लेकिन इसी पानी को कौम नूह के लिए अजाब बना दिया गया, डूब डूब करके मर गए। सैलाब आता कितने लोग मर जाते हैं, कभी कभी तो पानी को तरसते हैं, खेतियाँ सूख जाती हैं, ज़मीनें तड़फ जाती हैं, लोग बारिश की तलाश में और बारिश की उम्मीद में आसमान की तरफ देखते रहते हैं, लेकिन कभी कभी बरसने वाली बारिश अजाब बना दी जाती है। ऑक्सीजन अल्लाह तबारक ताला फ्री में देता है, हर जगह मौजूद है, यहाँ भी मौजूद है, जहाँ भी आप जाएं अल्लाह तबारक व ताला ने ये कीमती चीज़ हर जगह रखती है। लेकिन इंसान जब शरारत करता है तो अल्लाह तबारक व ताला इसी ऑक्सीजन को उसके लिए मुसीबत बना देता है, ऑक्सीजन नहीं पहुँचती और मर जाता है। जिसको फ्री में देता है, अगर आदमी उसे ख़रीद कर ले तो मेरा ख्याल बिक जाएगा चंद दिन के अंदर, बिक जाएगा। अरे 5-5 लाख, 6-6 लाख रुपया दो दो तीन तीन दिन का बिल बनाते हैं डॉक्टर लोग, इतने संगदिल हो गए हैं डॉक्टर लोग, अल्लाह ये समझते। तो ये हाल है, तो जितनी ज़्यादा अहम चीज़ होती है अल्लाह तबारक व ताला उतनी बड़ी मुसीबत बना देता है। ये हवा, हवा कितनी अहम है कि आदमी को ना मिले तो मर जाए, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने कौम आद के लिए इसी हवा को अजाब बना दिया। 7 रात और 8 दिन तक मुसलसल चलती रही, सब आलिम व समानियत आयाम, वो कहते थे कि हमसे ज़्यादा ताकतवर कौन है, अल्लाह ने फरमाया अच्छा तुम बहुत ज़्यादा ताकतवर हो, हम दिखाते हैं तुमको जो चीज़ तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है, जिसके बगैर तुम जिंदा नहीं रह सकते, ये हवा, हम इसी हवा को हुक्म देते हैं थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दें, एक ख़ास अंदाज से चलती है तो हमारे लिए मुफीद है, लेकिन अगर ये काफ़ी रफ्तार पकड़ ले तो फिर यही चीज़ जो अपनी हद से आगे बढ़ जाए, अभी पानी ही तो है कि हद से आगे बढ़ गया तो लोग डूब गए, और ये हवा एक हद में है तो हमारे लिए मुफीद है। अल्लाह यही कहता है हद से आगे बढ़ जाओ, हम तुझे ऑर्डर देते हैं, अल्लाह के ऑर्डर की मोहताज है दुनिया के हर शय। पानी बढ़ गया पूरी कौम तबाह हो गई, हवा की स्पीड बढ़ गई पूरी कौम तबाह हो गई। कहते हैं कि खजूरों की तरह लंबे चौड़े, अब जब इनको तबाह किया गया तो ऐसा लगता था जैसे खजूर के ढहे हुए दरख्त जमीन के ऊपर पड़े हों, इतनी ताकतवर कौम को हवा के जरिए तबाह हो बर्बाद कर दिया गया। तो दुआ को लाजिम पकड़ा जाए, और जब भी कोई दुआ करे तो एक बात का खास ख्याल रखें, दुआ कर चुके तो दुआ करने के बाद ये ज़रूर कहें ऐ मेरे रब मेरी दुआ को कबूल कर, ये ज़रूर है। रब्बना व तकब्बल दुआ, ये हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कह रहे रब्बना व तकब्बल दुआ, ऐ मेरे रब मेरी दुआ को कबूल फरमा। दुआ कर लें, दुआ करने के बाद ये ज़रूर कहें मेरे रब मेरी दुआ को कबूल फरमा। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ, उनकी भी दुआएँ बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा दुआएँ हैं। وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ। काबा की दीवारें उठा रहे हैं बेटे और बाप मिल करके, और ये दुआ भी कर रहे हैं रब्बना तकब्बल मिन, लिहाजा दुआ जब करें अल्लाह से करें और दुआ के आदाब को महफूज रखें, और जब दुआ कर चुके तो ये ज़रूर कहें कि अल्लाह मेरी इस दुआ को कबूल फरमा। वाखुदा वाना अलहमदिल्ला रब्बिल आलमीन।